प्लास्टोबॉल वाल्व। कभी कभी ग्राहकों को प्लास्टोबॉल वाल्व खोलने और बंद करने में परेशानी होती है। इसका मुख्य कारण पाइप जोड़ते समय जरूरत से ज्यादा एडहीसिव लगाना होता है। अधिक एडहीसिव अंदर जाकर बॉल वाल्व को टाइट कर देता है, जिससे उसकी मूवमेंट रुक जाती है। इसलिए हमेशा एडहीसिव सीमित मात्रा में लगाएं। ध्यान रखें, एडहीसिव सिर्फ पाइप पर लगाएं, बॉल वाल्व पर नहीं। पाइप कनेक्ट करने के बाद बॉल वाल्व के हैंडल को 2-4 बार मूव करके फ्री रखें, ताकि वाल्व चिपके नहीं और लंबे समय तक स्मूथ तरीके से काम करता रहे। डीलरशिप और प्रोजेक्ट इंक्वायरी के लिए अभी कॉल करें। प्लास्टो है तो गारंटी है।